वालेकुम गाइस। सो गाइस अभी बारिश होकर निमटी है तो हम चल दिए अपने फार्म की ओर चलने के बाद हमें थोड़ी लगने लगी भूख, फीलिंग हो रही थी हंगरी, तो हम चल दिए अपने घर पे खाना खाने के लिए, क्योंकि आज हमें फार्म पे थोड़ा ज़्यादा काम था। तो इसलिए इसका फार्म पे जो काम था हम वो बताएंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो हमें जब वहाँ पे हम आ रहे थे रात में तो हमें मिल गया एक बेबी कैमल। इसका हमने रेड करी मगर सौदा हो नहीं पाया। तो इंशाल्लाह कभी हम नेक्स्ट वीडियो में या अभी 2-4 महीने बाद हम आपको इंशाल्लाह ज़रूर ऊँट लाएंगे अपने लिए है। और प्लीज़ वीडियो के साथ हमारे बने रहें। इंशाल्लाह लाइक करें, सब्सक्राइब